दोस्तों की जैसा आप देख पा रहे हैं, ये है जंगला। इसकी लेंथ 5 फीट है और इसकी ऊंचाई जो है 5 फीट है, मतलब 5 बाई 5 का है। और ये दरवाज़ा है 7, इसकी हाइट नीचे से लेके 7 फीट है यहाँ तक। ये अभी लिंटर लगा हुआ है, ईंट का लिंटर लगा हुआ है, इसके ऊपर चुनाई लगा दी गई है, तो ये पूरा हो चुका है। और इसमें एक हम रोशनदान छोड़े हैं जो गंदी हवा को बाहर निकालेगा। तो ये देख लीजिए, इधर से देखिए, ये देखिए दीवार बन चुकी है बाकायदे, और ये पिलर के साथ है। पिलर का फ्रेम है और इसके बीच बीच में दीवार है।